Good evening, all of you. Good evening, guys. How are you? Who all are online? Please tell me. Guys, who all are online? Vaishnavi Tamar, good evening. How are you, bete? Khushi Sharma, second. Good evening. How are you? Khushi Sharma, first. Good evening, bete. How are you? प्लीज आप लोग जल्दी जल्दी ऑनलाइन आ जाइए, बी क्विक, सो दैट वी कैन स्टार्ट आवर चैप्टर. बी क्विक, जल्दी जल्दी ऑनलाइन आइए आप लोग. वैष्णवी, थैंक यू, आई एम गुड, थैंक यू सो मच. Ritesh Sulania, good evening, how are you? Varsha, thank you, I am good. Khushi second, good evening, bete, how are you? Is my voice audible and the screen is visible to all of you? Is the voice audible and screen is visible? Karan Swami, good evening, how are you? Nagita Kaur ji, good evening, how are you? We'll wait for 2-3 minutes so that students could come and join the class. Please, aap log apne friends ko inform kar dijiye. Please just inform your friends that we are online. मैं क्लास का लिंक ग्रुप में भी शेयर कर देता हूँ. I'm just sharing the link of the class in our group so that everybody can join this. I have shared the link also in the group so that everybody could come. Pratyush and Janak, good evening, bete, how are you? चलिए आप लोग अपने फ्रेंड्स को इन्फॉर्म कर दीजिए फटाफट सो दैट दे कैन बी ऑनलाइन विदाउट वेस्टिंग द टाइम. हरी अप हरी अप. We'll wait for 1 or 2 minutes more, then we'll start our class. And now just tell me, is the voice audible and the screen is clear to all of you? Any doubt in that?
चलिए गाइस लेट्स स्टार्ट नाउ। अब धीरे धीरे आते जाएंगे बच्चे, देन दिल ज्वाइन द क्लास, डोंट वरी अबाउट इट। नाउ शैल वी स्टार्ट नाउ। तो गाइस यस्टरडे वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द लाइफ साइकिल ऑफ द सिल्क वर्म। कुकून क्या होता है, प्यूपा क्या होता है, सिल्क मॉथ क्या होता है, दीज थिंग्स वी हैव डिस्कस्ड। तो ये उसका एक बार फिगर है, जस्ट वॉच दिस वीडियो वन मोर एंड वॉच इट केयरफुली सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड इट फर्दर। जस्ट वॉच दिस डायग्राम केयरफुली, फिगर 3.15, 3.15A, 3.15B, 3.15C, 3.15D, 3.15E, and 3.15E. Just watch these six diagrams carefully. Watch this, these six photographs carefully. देख लिया? Shall we continue? Shall we move further now? Please respond करिए भैया। Unless and until you are not responding, तो problems आएगी। Okay. Now, today we'll discuss about the term sericulture. बच्चे, today we'll discuss about the term sericulture. Now, what is sericulture? Sericulture means the science of raising silkworms so as to obtain silk cocoons is called sericulture. Now, bachche, what is sericulture? The science of raising silkworms, matlab silkworms se related jitni bhi information hoti hai, jo jo cheez hame chahiye, jo jo technology hame chahiye. Are you getting my point or not? Guys, silkworm और silk से related जितनी भी हमको चीजें चाहिए, जितनी भी information, machines और जो भी resources हमें चाहिए, जिससे कि हम silk का yarn, यानी कि silk से धागा बना सके, thread बना सके, उस पूरे system को बच्चे कहते हैं sericulture. क्या कहते हैं? Sericulture. Got it guys? Again just look at very carefully now. What is sericulture? Is bache science. Science matlab every information. Sab kuch. Kis cheez ki? Bache kis cheez ki? Raising silk worms. Raising silk worms. Silk worms ko palne ki aur उनसे क्या ऑब्टेन करने की, उनसे सिल्क कुकून्स ऑब्टेन करने की जो साइंस है गाइस, उनसे जो सिल्क कुकून ऑब्टेन करने की जो साइंस है, दैट इज नोन एज सेरिकल्चर। ओके गाइस, दैट इज नोन एज सेरिकल्चर। प्लीज जस्ट राइट इट डाउन इन योर नोटबुक्स, अपनी नोटबुक्स में इन्हें लिखिए, जस्ट राइट इट डाउन इन योर notebooks. Hurry up, just write it down fast. Sonakshi Roy, good evening bete, how are you? Just write it down fast. Hope you have written. Chali, aage bade. Now, in the sericulture farms, the silk moths are reared. But the reared ka matlab? Reared means palna. Reared means वहाँ पे जो silk farms होते हैं, जहाँ पे जो silk के farms होते हैं, जहाँ silk के threads बनाए जाते हैं, वहाँ पे जो silk moth होते हैं, जो silk butterfly होती है, उसे पाला जाता है. They reared that. क्यों पालते हैं? ताकि उससे अंडे मिल सके
और उन अंडों में से सिल्क वॉर्म निकल सके. यस और नो गाइस, गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? सिल्क को रेयर किया जाता है. रेयर क्यों किया जाता है? ताकि उसमें उससे हम अंडे, उससे हमें अंडे मिल सके और उन अंडों में से, उन एग्स में से वी कैन गेट सिल्क वर्म्स. ऑलराइट, चलिए. द फीमेल सिल्क मॉथ्स लेज हंड्रेड्स ऑफ एग्स एट अ टाइम. जो बच्चे फीमेल सिल्क मॉथ होती है वो एक बार में हंड्रेड्स ऑफ एग्स ले करती है. एक बार में हंड्रेड एग्स भी, हंड्रेड से भी ज्यादा एग वो दे देती है. जस्ट लिसन टू इट एंड वॉच इट वेरी केयरफुली. बच्चे जो सिल्क वॉर्म, जो फीमेल सिल्क मॉथ होती है, जो फीमेल सिल्क बटरफ्लाई होती है, वो एट अ टाइम एक बार में हंड्रेड्स ऑफ एग्स को ले करती है. ओके, चलिए. दीज एग्स आर स्टोर्ड केयरफुली. ऑब्वियसली ये जो एग्स होते हैं दे आर स्टोर्ड केयरफुली ऑन द स्ट्रिप ऑफ द क्लॉथ और अ पेपर एंड देन सोल्ड टू सिल्क फार्मर्स. नाउ लिसन टू मी वेरी केयरफुली. ये जो अंडे होते हैं इनको बहुत सावधानी से या तो क्लॉथ के ऊपर या किसी कागज के ऊपर रख के जो सिल्क फार्मिंग करते हैं, जो सिल्क का थ्रेड बनाते हैं, उनको सोल्ड कर दिया जाता है, उनको बेच दिया जाता है. गॉट इट गाइस? मेरी बात समझ में आ रही है? पहले सिल्क मॉथ अंडे देती है और वो सिल्क मॉथ के अंडों को बहुत ही सावधानी से उनको रख के, बहुत ही सेफ्टी के साथ और केयरफुली उनको रख के जो सिल्क फार्मर्स होते हैं, जो सिल्क से थ्रेड बनाते हैं, उनको बेच दिया जाता है, उनको सोल्ड कर दिया जाता है. ऑलराइट, द फार्मर्स कीप दीज एग्स अंडर हाइजीनिक कंडीशन. बिल्कुल सही बात है, इन्हें बिल्कुल हाइजीनिक कंडीशन में रखा जाता है, बिल्कुल साफ सुथरी जगह पे रखा जाता है एंड एट सूटेबल टेम्परेचर. बच्चे सूटेबल टेम्परेचर का मतलब जहां टेम्परेचर ना ज्यादा हो ना कम हो, दैट मीन्स ना ज्यादा ठंड हो ना ज्यादा गर्मी हो. व्हाट इट गाइस? सूटेबल टेम्परेचर का मतलब क्या है? ना ज्यादा ठंड हो ना ज्यादा गर्मी हो. और सूटेबली क्या होना चाहिए? मॉइस्चर. मॉइस्चर का मतलब बच्चे एनवायरमेंट में जो वाटर वेपर्स होते हैं, बच्चे एनवायरमेंट में जो वाटर वेपर्स होते हैं उन्हें मॉइस्चर कहते हैं. हिंदी में उसको कहते हैं नमी. थोड़ा हमारे एनवायरमेंट में वाटर वेपर्स होते हैं ना, तो ज्यादा होंगे तो भी दिक्कत है और कम भी होंगे तो भी दिक्कत है. ऑलराइट गाइस, ठीक है. आफ्टर, अच्छा, कब तक उनको सावधानी से रखते हैं? जब तक कि लार्वा उसमें से हैच ना कर जाए. टिल द लार्वा हैच. हैच का मतलब अंडे में से फूट के लार्वा बाहर ना निकल जाए. प्लीज ध्यान से सुनिए मेरी बात. जस्ट लिसन टू मी वेरी केयरफुली. जब तक उनको बहुत ही सावधानी से रखा जाता है, जब तक जो अंडे हैं, जो एग्स हैं, उनमें से लार्वा हैच ना कर जाए. हैच का मतलब अंडों को फोड़ के बाहर निकल जाना. हैच मींस उन अंडों में से जो छोटे छोटे लार्वाज हैं, जब उसको फोड़ के बाहर निकल जाते हैं तो उसे कहते हैं हैचिंग. क्या कहते हैं बच्चे? हैचिंग. नाउ After hatching, the silk worms are placed over finely chipped bulbary leaves. जब वो लार्वाज अंडे में से निकल जाते हैं बच्चे, जब वो लार्वाज एग्स में से निकल जाते हैं, तो उन लार्वाज को कहां रखा जाता है? Guys, placed over finely clipped mulberry leaves. कहां रखते हैं उन्हें? मलबरी लीव्स. मलबरी लीव्स मैंने कल भी बताया था आपको क्या होती है. व्हाट आर मलबरी लीव्स? शहतूत के पेड़. जो मलबरी लीव्स है वो शहतूत के पेड़ की पत्ती होती है और उन्हें वहां अच्छे से रख दिया जाता है. बिकॉज वी ऑल नो कि जो लार्वाज होते हैं, सिल्क लार्वाज होते हैं, वो
मलबरी लीव्स खाते हैं. गॉट इट गाइस? सिंपल सी बात है, इसमें कुछ ज्यादा अंडरस्टैंड करने की वाली बात नहीं है. फॉर सिक्स वीक्स दीज सिल्क वॉर्म्स आर फेड चॉप मलबरी लीव्स. सिक्स वीक्स तक ये जो सिल्क वॉर्म्स है ये मलबरी लीव्स खाते हैं. गाइज लिसन टू बी वेरी केयरफुली, छह हफ्ते तक, फॉर सिक्स वीक्स ये जो मलबरी वो क्या सिल्क वर्म्स है, ये जो सिल्क वर्म्स है ये मलबरी के लीव्स खाते हैं. गॉट इट गाइज? और वो उसको खाते रहते हैं ऑलमोस्ट कंटिन्यूसली. आफ्टर द एंड ऑफ दिस पीरियड द सिल्क वर्म आर रेडी टू स्पिन देयर कोकून्स. नाउ इस पीरियड के बाद ये इंपॉर्टेंट लाइन है, सिल्क वर्म्स आर रेडी टू स्पिन देयर कोकून्स. नाउ व्हाट डू यू मीन? कि जब अब वो सिक्स वीक्स बाद थोड़े बड़े हो गए तो वो अब अपना कुकून बनाना स्टार्ट कर देंगे. कुकून वी ऑल नो, ये जो बॉल लाइक स्ट्रक्चर है सिल्क की, ये जो सिल्क के फाइबर की बॉल लाइक स्ट्रक्चर है, देखिए गाइस ये जो सिल्क बॉल है, ये जो सिल्क फाइबर है, दिस इज नोन एज कुकून. दिस इज नोन एज कुकून. व्हाट इट गाइस? मेरी बात समझ में आ रही सबको? एनी डाउट टिल नाउ? प्लीज यहां तक किसी को कोई डाउट है तो पूछ लीजिए. Please, if you have any doubt till now, you may ask. Alright, hope you have understood the point. Next, let's move further now. Now, the branches of the trees of shrubs are placed in their rearing house. The silkworms climb up to the branches and make their cocoons on their continuous thread. Now, अब उन जो silk worms हैं, उन्हें मलबरी के पेड़ के ऊपर रख दिया जाता है. जो six week बाद जो silk worm थोड़े बड़े हो गए हैं, उन silk worms को मलबरी के tree के ऊपर रख दिया जाता है, और उन trees के ऊपर वो अपना धीरे-धीरे cocoons बनाते रहते हैं. Slowly they are making their cocoons, okay? And it takes about 8 days to spin a cocoon. और ये इंपॉर्टेंट लाइन है, कितने दिन लगते हैं उन्हें कोकून क्रिएट करने में? इट टेक्स 8 days टू स्पिन अ कोकून. 8 दिन लगते हैं कोकून को बनने में. ठीक है. शुभम बड़ोदिया गुड इवनिंग. दक्ष बड़ोदिया गुड इवनिंग, हाउ आर यू बेटे? होप यू आर फाइन. ओके गाइज, 8 days टू स्पिन अ कोकून. 8 दिन लगते हैं कोकून को बनाने में. ऑलराइट ऑलराइट, लेट्स मूव फर्दर नाउ. एक बार देख लीजिए ये फिगर 3.16 एंड 3.17. जस्ट लुक दिस दीज टू पिक्चर्स केयरफुली. इन पिक्चर्स को केयरफुली देखिए बेटे. दीज आर द सिल्क वर्म्स. Guys, these are the silkworms and this is cocoon. This is cocoon. Okay, got it? Shall we continue now? Shall we continue now? Please, अगर आपको कोई भी doubt है तो पूछिए, guys. गाइस मैं चाहता हूं आज हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाए. इट्स माय वेरी मच डिजायर, मेरी बहुत इच्छा है कि आज ये चैप्टर हर हालत में हमें खत्म करना है. वी नीड टू कंप्लीट दिस चैप्टर टुडे. चलिए लेट्स कंटिन्यू फर्दर नाउ. प्रोसेसिंग ऑफ सिल्क फाइबर फ्रॉम सिल्क कोकून. नाउ बच्चे, प्रोसेसिंग ऑफ सिल्क फाइबर फ्रॉम सिल्क कोकून. जो सिल्क का कोकून बन गया है गाइस, जो वो सिल्क की एक बॉल बन गई है, उस बॉल से अब हमें सिल्क फाइबर बनाना है. फाइबर मींस धागा, थ्रेड. फाइबर मींस थ्रेड. ओके, सिल्क बनाना है उससे. तो क्या है, लेट्स रीड नाउ.
Let's read it. It's very simple. Once the complete cocoon are formed, they are gathered. पूरे cocoons जब बन जाते हैं तो उन्हें इकट्ठा कर लिया जाता है. The initial step in the harvesting of silk fiber is to kill the insect inside the cocoon. Now, बच्चे मैंने पहले भी आपको ये बात बताई थी और अब भी बता रहा हूँ. क्या? कि जो silk worm होता है वो अपने ऊपर silk cocoon को क्या सिल्क जो उसका उसका थूक होता है जो उसका सलाइवा होता है उसे रैप करता है तो वो उसके अंदर ही होता है. जो वो इंसेक्ट होता है वो उसके अंदर ही होता है. ठीक है मेरी बात? तो अब क्या करते हैं सबसे पहले किल द इंसेक्ट इनसाइड द कुकून. जो उस कुकून के अंदर जो सिल्क बॉल के अंदर बच्चे वो जो सिल्क बॉल के अंदर इंसेक्ट है सबसे पहले उसे किल किया जाता है. सबसे पहले उसे मारा जाता है. ठीक है? कैसे मारते हैं? तो जो कुकून्स है जो वो बॉल्स है जो वो सिल्क फाइबर की बॉल्स है जिन्हें कुकून्स कहते हैं तो कुकून्स आर बॉइल्ड इन द वाटर. गर्म पानी में उन्हें बॉइल करा जाता है. गॉट इट गाइस? मेरी बात समझ में आ रही है आप सबको? प्लीज रिस्पॉन्ड कीजिए. आप लोग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं आज. यू आर वेरी स्लो इन रिस्पॉन्डिंग गाइज. वाई आर यू सो स्लो? प्लीज बी क्विक इन रिस्पॉन्डिंग सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड दैट यू आर गेटिंग माई पॉइंट ऑन और नॉट. प्लीज गाइज. शैल वी मूव फर्दर नाउ? ओके ऑल राइट. चलिए थैंक यू सो मच. चलिए लेट्स कंटिन्यू फर्दर नाउ. तो द बॉइलिंग वाटर हॉट वाटर नॉट ओनली किल्स द इंसेक्ट विद इन द कोकून बट डिसॉल्व्स द गमी सब्सटेंस दैट होल्ड द कोकून फिलामेंट इन द प्लेस. नाउ लिसन टू मी वेरी केयरफुली. खुशी इज आस्किंग सर इंसेक्ट को क्यों मारते हैं? अरे तो इंसेक्ट का क्या करोगे? We have to kill that insect. अगर आपको उसमें से silk fiber चाहिए, then you need to kill that insect. Unless and until you are not killing that insect, how could you get that fiber? उस fiber के अंदर तो वो insect है ना, तो first of all we have to kill that. उसके बाद ही तो fiber बनेगा. ऐसा ना? तो जब हम water, hot water में उसको boil करते हैं बच्चे, तो first चीज क्या होती है? It kills the insect. वो insect को मार देता है within the cocoon, जो cocoon के अंदर है. Alright? और दूसरी चीज क्या होती है? हमने आपको कल भी बताया था कि जो cocoon होता है उसके चारों तरफ एक चिपचिपा substance होता है. और शायद वैष्णवी ने कल इसका मतलब भी पूछा था. वैष्णवी had also asked this word's meaning. Yes or no? वैष्णवी याद है ना? तो ये जो चिपचिपा substance है अमी सब्सटेंस है जो उस कुकून को चारों तरफ से चिपकाए होता है वो भी उससे साफ हो जाता है. मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? जब हम उस कुकून को बॉइल करते हैं गाइस, व्हेनेवर वी आर बॉइलिंग दैट कुकून, तो उससे दो चीज होती है. फर्स्ट बच्चे, फर्स्ट जो इंसेक्ट है उस कुकून के अंदर वो मर जाता है और दूसरा जो वो चिपचिपा सब्सटेंस उसके चारों तरफ होता है वो भी साफ हो जाता है. Got it guys? I think Janak or Pratyush is asking sir, insect is in the silk cloth. No, insect is in that cocoon. बच्चे insect इस cocoon के अंदर है. ये देखिए, ये जो बॉल है ना सिल्क की बॉल आपको रुई जैसी दिख रही है, कॉटन जैसी बॉल जो आपको दिख रही है बच्चे, इस बॉल के अंदर है कुकून. ओके?
Okay, guys, is that understood to all of you? Now, shall we move further now? ठीक है, उसके बाद क्या करते हैं, बॉईल करने के बाद, बच्चे बॉईल करने के बाद उन्हें सुखाते हैं, ऑब्वियसली दे आर ड्राइड, देन दे ड्राइड अप और उन्हें ब्रश से साफ करते हैं. गॉट इट गाइज? उन्हें ड्राई करने के बाद, उन्हें ड्राई करने के बाद ब्रश से साफ करते हैं. ओके गाइज? नाउ आफ्टर ब्रशिंग filaments from 4 to 8 cocoons are joined and twisted. Now listen to me very carefully, guys. Brush करने के बाद, साफ करने के बाद, सुखाने के बाद, चार पांच, पांच छह जो balls है वो silk की, उनको एक साथ twist किया जाता है, जोड़ देते हैं एक साथ. Getting my point or not? चार पांच आठ balls को, जो वो छोटी छोटी balls हैं, silk की balls हैं, उन्हें आपस में जोड़ दिया जाता है, जॉइंट और एकदम मोर आपस में ट्विस्ट कर देते हो, यस और नो? जोड़ देते हैं, कंबाइन कर देते हैं. ठीक है, गॉट इट? और कंबाइन करने के बाद दे आर देन कंबाइंड विद अ नंबर ऑफ अदर सिमिलर ट्विस्टेड फिलामेंट्स टू मेक अ थ्रेड. नाउ ये थ्रेड ही तो चाहिए हमें. अब क्या बन जाता है बच्चे? सिल्क का थ्रेड, धागा बन जाता है. यस और नो? गॉट इट गाइस? प्लीज बताइए मुझे, समझ में आप लोगों को आ रहा है नहीं आ रहा? और उस थ्रेड से क्या बन जाती है? रील. आफ्टर दैट उस थ्रेड को हम एक गोल सी चीज पे, राउंड एक पाइप से, छोटे से ट्यूब के ऊपर उसको रैप कर देते हैं और वो रील बन जाती है. रील सब जानते हैं, मंजे की चरखी देखी है आप लोगों ने? मंजे की चरखी, सद्दे की चरखी, आपके घर में जो आपके घर में स्टिचिंग मशीन होती है उसके ऊपर एक थ्रेड की वो रील लगती है, सबने देखी है वो? Has everyone seen that reel? तो वैसे ही सिल्क के थ्रेड की भी रील बनती है. ये सुनो बच्चे, getting my point or not? Hope you are getting this. So the thread is called raw silk. जो धागा होता है बच्चे, उसे कहते हैं raw silk, कच्चा silk. Okay, it is usually consisted of 48 individual silk fibers. इसमें कितने silk fibers होते हैं? 48 individual सिल्क फाइबर्स. इसमें 48 इंडिविजुअल सिल्क फाइबर्स होते हैं गाइस. गॉट इट? मेरी बात समझ में आ रही है आप सबको? प्लीज टेल मी गाइस सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड दैट यू आर गेटिंग माय पॉइंट्स. प्लीज यहां तक किसी को कोई डाउट है तो पूछिए, और एल्स देन वी विल कंटिन्यू. Shall we continue now? Alright, hope you have understood the point. Now, when each cocoon is unwound, it is replaced by another cocoon. Unlike the thread spun from the other natural fibers such as cotton or wool, the silk thread is made of extremely long fibers. About 5,500 cocoons are required to produce 1 kg of raw silk. Meri baat samajh mein aa rahi hai aap logo? Jo ye padha, the thing which we have read now, is that understood to you guys? Ki 1 kilo raw silk banane ke liye, 1 kg raw silk to prepare 1 kg raw silk, we need 5,500 cocoons. लगभग 5,500 cocoons चाहिए
to make 1 kg of raw silk. 1 kg raw silk बनाने के लिए we need 5,500 cocoons. Got it, guys? Got it, guys? मेरी बात समझ में आ रही है ना? किस किस को मेरी बात समझ में आ रही है? Please respond कीजिए. Those who are getting my point, please just respond me. चलिए देखिए, ये 3.18 का जो फिगर है, this figure number 3.18, just see it. ये बॉइल कर करके जो कुकून्स है उन्हें बॉइल कर करके एक बास्केट में इनको इकट्ठा कर रहे हैं. दिख रहा है ना आप लोगों को? ये बॉइल कर करके बास्केट में कुकून्स को इकट्ठा कर रहे हैं. ऑलराइट गाइस, चलिए लेट्स मूव फर्दर. यहां पर कोई डाउट है प्लीज यू मे आस्क और एल्स विल कंटिन्यू. तो इट मस्ट बी केप्ट इन माइंड दैट that about 1% of total harvest of cocoons is not boiled. The insect inside the cocoon are allowed to mature to form silk moth. These silk moths cut through the cocoons and are allowed to breed for silkworm eggs for future production of silk. The silk from the damaged cocoons is collected and mixed with the filament of the porous outer portion of the cocoons as well as from the inner portion of the cocoon which is left after reeling. This mixture is then spun to obtain low grade silk yarn. अब मेरी बात ध्यान से सुनो. Just listen to me very carefully. ये do you know में क्या लिखा है? कि बच्चे जितने भी cocoons इकट्ठे होते हैं, उन सारे cocoons को boil नहीं किया जाता. अगर हम सारे cocoons को boil कर देंगे, तो उस cocoon में से silk butterfly कैसे बन पाएगी? और जब तक सिर्फ बटरफ्लाई नहीं बनेगी तो फिर नए एग्स कहां से आएंगे? मेरी बात समझ में आ रही ना? अगर सारे ही कोकून्स को हम बॉईल कर देंगे, तो फिर नए सिल्क बटरफ्लाईज कहां से आएंगी? और जब तक नई सिल्क बटरफ्लाईज नहीं आएंगी तो फिर बच्चे नए एग्स कहां से आएंगे? यस और नो? तो इसलिए कुछ सिल्क वर्म्स, कुछ कोकून्स को हम बॉईल नहीं करते और उनमें से सिल्क बटरफ्लाईज को पैदा होने देते हैं. ओके गाइस, ना उसके बाद क्या है कि बच्चे जो लास्ट में सिल्क बच जाता है, खराब सिल्क जो बच जाता है, उसको भी इकट्ठा करके मिक्स करके रील करके क्या बनाते हैं? लो ग्रेड सिल्क यार्न, जो हल्का और थोड़ा बेकार सिल्क होता है ना, उसे बनाते हैं. गॉट इट? चलिए अब आगे बढ़ते हैं. यहां तक कोई डाउट है तो प्लीज बच्चे यू मे आस्क और एल्स विल कंटिन्यू फर्दर. नाउ यहां तक अगर किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट है तो प्लीज आप लोग पूछिए और एल्स विल कंटिन्यू. तो नाउ प्रोसेसिंग ऑफ सिल्क थ्रेड फ्रॉम सिल्क फाइबर. अब जो सिल्क फाइबर बन गया उससे थ्रेड कैसे बनाए? प्रॉपर जो धागा बनता है वो कैसे बनाए? तो द प्रोसेसिंग ऑफ सिल्क इज द ट्विस्टिंग ऑफ वन और मोर थ्रेड्स ऑफ रॉ सिल्क इनटू अ स्ट्रैंड सफिशिएंटली स्ट्रॉन्ग फ्रॉम वीविंग और नेटिंग. नाउ अब कई सारे फाइबर्स जो हमने कई सारे फाइबर्स बनाए उनको एक साथ ट्विस्ट किया जाता है. ट्विस्ट का मतलब उन्हें एक के ऊपर एक रख के घुमाया जाता है ताकि थ्रेड मोटा बन सके, थ्रेड थोड़ा मोटा हो जाए. क्यों मोटा क्यों हो जाए? ताकि वो सफिशिएंटली स्ट्रॉन्ग हो जाए, भाई थोड़ा सा तो स्ट्रॉन्ग चाहिए ना, वरना जो क्लॉथ बनेगा उससे वो फट जाएगा. ऐसा नो गाइस, वरना वो क्लॉथ फट जाएगा. गॉट इट गाइस? दिस प्रोसेस इज कॉल्ड थ्रोइंग. ये जो हम थ्रेड बना रहे हैं बच्चे, थ्रेड को थोड़ा मोटा कर रहे हैं, थोड़ा स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं बच्चे? थ्रोइंग. क्या कहते हैं? थ्रोइंग. ओके, इन द प्रोसेस ऑफ थ्रोइंग 4 डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिल्क थ्रेड कैन बी प्रोड्यूस. बच्चे थ्रोइंग के प्रोसेस में
चार टाइप्स के थ्रेड बनते हैं, चार टाइप के सिर्फ थ्रेड बनते हैं। कितने टाइप के? फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिल्क थ्रेड कैन बी प्रोड्यूस। गॉट इट गाइस? तो उसमें से फर्स्ट कौन सा है? ऑर्गेनाइज। बच्चे फर्स्ट कौन सा है? ऑर्गेनाइज। ऑर्गेनाइज थ्रेड इज मेड बाय गिविंग रॉ सिल्क थ्रेड अ प्राइम प्रिलिमिनरी ट्विस्ट इन वन डायरेक्शन एंड देन ट्विस्टेड टू और मोर ऑफ दिस थ्रेड इन द अपोजिट डायरेक्शन एट द रेट ऑफ अबाउट फोर टर्न्स। ये कोई खास बात नहीं है, इसको लेट्स जस्ट हैव अ रीड ऑफ दिस कि किस तरह ये बनता है। मेनली हमें क्या याद रखना है, ये चार टाइप जो है, तो फर्स्ट इज ऑर्गेनाइज, सेकंड इज क्रेप, सेकंड टाइप ऑफ थ्रेड इज नोन एज क्रेप। क्रेप इज सिमिलर टू ऑर्गेनाइज बट इज ट्विस्टेड इन मच ग्रेटर एक्सटेंट, यूजुअली 16 टू 32 टर्न्स। नाउ इनमें फर्क क्या है, कैसे बनते हैं ये थ्रेड्स, कि कितनी बार आपने उसको मोड़ा है। गॉट इट गाइस? कितनी बार आपने उसको मोड़ा है? तो जो ऑर्गेनाइज थ्रेड है बच्चे, उसको चार बार मोड़ा जाता है, फोर टर्न्स। एक सेंटीमीटर अगर थ्रेड है तो उस एक सेंटीमीटर में उसे चार बार ट्विस्ट किया जाएगा, उसे चार बार मोड़ा जाएगा। और जो क्रेप है बच्चे, उसे एक सेंटीमीटर में 16 से 32 टाइम्स टर्न्स मोड़ा जाएगा। बच्चे जो क्रेप है उसे 16 टू 32 टर्न्स दिए जाएंगे एक सेंटीमीटर थ्रेड में, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चे ट्रैम। नेक्स्ट इज ट्रैम। ट्रैम इज मेड बाय ट्विस्टिंग टू और मोर रॉ सिल्क थ्रेड्स इन ओनली वन डायरेक्शन विद 8 टू 12 टर्न्स। एक ही डायरेक्शन में उसे हम मोड़ते जाते हैं, कितनी बार? 8 से 12 बार, 8 टू 12 टर्न्स पर सेंटीमीटर। 8 से 12 बार उन्हें टर्न दिया जाता है एक सेंटीमीटर के अंदर। ओके गाइस, नाउ नेक्स्ट इज थ्रोन सिंगल्स। थ्रोन सिंगल्स, नाउ व्हाट इज थ्रोन सिंगल्स? थ्रोन सिंगल्स आर इंडिविजुअल रॉ सिल्क थ्रेड्स दैट आर ट्विस्टेड ओनली इन वन डायरेक्शन, द नंबर ऑफ टर्न्स डिपेंडिंग ऑन द क्वालिटी ऑफ द थ्रेड रिक्वायर्ड। बच्चे थ्रोन सिंगल क्या होता है? थ्रोन सिंगल वो थ्रेड होता है जिसे जितना ज्यादा टर्न्स दिए जाएंगे उतनी ही ज्यादा उसकी क्वालिटी इंक्रीज होती जाएगी। मेरी बात समझ आ रही है आपको? थ्रोन सिंगल्स का मतलब क्या होता है? थ्रोन सिंगल्स वो थ्रेड होते हैं, वो रॉ सिल्क थ्रेड होते हैं जिन्हें जितनी ज्यादा टर्न दिए जाएंगे उतनी ही उनकी क्वालिटी अच्छी होती जाएगी। Got it guys? आगे बढ़े। In the production of silk fiber, in general, organized thread is used for the wrap and tram thread is used for the weft or filling. The crepe thread is used in weaving kinky silk fabrics. The thrown single thread is used for weaving sheer silk fabrics. अच्छा, अब बच्चे ध्यान से देखिए। ऑर्गेनाइज थ्रेड इज यूज फॉर दी रैप। रैप का मतलब लपेटने वाले जो क्लॉथ होते हैं ना, लपेटने वाले जो क्लॉथ होते हैं ना, जैसे हो गई आपकी साड़ी, लुंगी, शॉल, ये जो रैप करने वाले क्लॉथ होते हैं, ये ज्यादातर क्लॉथ ऑर्गेनाइज थ्रेड से बनते हैं। अच्छा बच्चे, ट्रैम, जो ट्रैम थ्रेड है, मेरी बात ध्यान से देखिए बच्चे, इधर जो ट्रैम थ्रेड है, जो ट्रैम थ्रेड है वो क्या काम आता है बच्चे? ट्रैम थ्रेड इज यूज्ड फॉर वेफ्ट और फिलिंग। ट्रैम थ्रेड इज यूज्ड फॉर वेफ्ट और फिलिंग। नाउ बच्चे क्लॉथ में कई बार आपने देखा होगा दो चार मतलब अलग अलग टाइप के उसमें धागे लगे होते हैं फॉर मेकिंग ब्यूटीफुल डिजाइंस। अलग अलग डिजाइंस के लिए अलग अलग फ्लावर की डिजाइन होती है, लीव्स की डिजाइन होती है, और अलग अलग कपड़े के ऊपर
हम अलग अलग जो वो बनाते हैं डिजाइन्स, उसके लिए हम अलग अलग थ्रेड यूज करते हैं। तो जब बीच में थोड़ा थोड़ा सुंदरता के लिए जो थ्रेड डाला जाता है, ब्यूटिफिकेशन के लिए जो धागा डालते हैं, उसमें कौन सा थ्रेड यूज होता है? ट्राम थ्रेड। कौन सा थ्रेड यूज होता है बच्चे? ट्राम थ्रेड। गाइस मेरी एक बात आप ध्यान से सुनो, गाइस जस्ट लिसन टू मी वेरी केयरफुली, क्या आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रही है? आर यू गेटिंग माई पॉइंट्स? प्लीज बच्चे टेल मी, मुझे ऐसा लग रहा है आप लोग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, यानी कि आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा। आर यू गेटिंग दी पॉइंट्स और नॉट? प्लीज रिस्पॉन्ड मी फास्ट, एंड एवरीबडी मस्ट रिस्पॉन्ड। समझ में आ रहा है? ओके, होप यू आर गेटिंग माय पॉइंट। चलिए लेट्स मूव फर्दर नाउ। नाउ जो क्रेप थ्रेड होता है बच्चे, जो क्रेप थ्रेड होता है, दैट थ्रेड इज यूज्ड बच्चे, दैट थ्रेड इज यूज्ड फॉर मेकिंग क्रिंकी सिल्क। नाउ बच्चे व्हाट इज क्रिंकी सिल्क? क्रिंकी मींस जिसपे थोड़ी थोड़ी सल होती है ना, सल। सल को क्या कहते हैं? श्रिंक। श्रिंक होता है ना, जिसपे थोड़ा थोड़ा श्रिंकीनेस होती है ना, देखा है आपने? झालर होती है थोड़ी सी, सलबटे होती हैं, दैट इज नोन एज क्रिंकी सिल्क बच्चे, दैट इज नोन एज क्रिंकी सिल्क। ऑलराइट गाइस। और जो थ्रोन सिंगल्स थ्रेड होते हैं वो यूज होते हैं सिल्क फैब्रिक बनाने के, जो सिंपल सिल्क के कपड़े बनते हैं ना, सिंपल प्लेन सिल्क के कपड़े जो बनते हैं वो बनाने के काम आता है थ्रोन सिंगल। ऑलराइट गाइस, नाउ लिसन टू मी वेरी केयरफुली। Now we have to understand the important point, and the important point is now the important point is that Australia is the largest producer and contributor to the total supply of wool. Wool जो होता है बच्चे, अब silk हो गया खत्म। अब यहां एक डू यू नो का बॉक्स है, प्लीज उसे ध्यान से पढ़ें। जस्ट रीड दिस बॉक्स केयरफुली। वन ऑफ द स्टूडेंट इज आस्किंग व्हाट डू यू मीन बाय वेफ्ट। वेफ्ट का मतलब होता है बच्चे एक के ऊपर एक। वेफ्ट का मतलब होता है लेयर्स के ऊपर लेयर्स भरना, किसी चीज को एक के ऊपर एक भरना, दैट इज नोन एज वेफ्ट। ओके, नाउ ऑस्ट्रेलिया इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ वूल, ये लिखा है इस बॉक्स में, इसको पढ़ लीजिए आप लोग। और कौन कौन है बड़े बड़े वूल के प्रोड्यूसर्स? तो बस फर्स्ट इज रशिया, ये सोवियत रिपब्लिक का मतलब होता है रशिया बच्चे, सोवियत रिपब्लिक का मतलब होता है रशिया। रशिया के बाद है न्यूजीलैंड, देन चाइना, अर्जेंटीना, साउथ अफ्रीका एंड उगुरे, दीज आर दी कंट्रीज जहां पे बहुत सारा वूल प्रोड्यूस होता है। क्या? वूल प्रोड्यूस होता है। गॉट इट गाइस? नेहा शर्मा गुड इवनिंग बेटे, हाउ आर यू? प्रियांशी वैष्णव गुड इवनिंग बेटे, हाउ आर यू? Alright, now in India, sheep are reared in sub-Himalayan region which have a cooler climate. The sheep reared in Rajasthan have poor quality of wool and mainly reared for meat. बच्चे ज्यादातर जो sheep जिनसे wool मिलता है वो
हिमालयन रीजन में, पहाड़ी जो रीजन है जहां पे ठंड होती है वहीं पे उनको पालते हैं। और राजस्थान में जो वूल हम पालते हैं वो मेनली किस लिए पालते हैं, मीट के लिए, ताकि उनसे मीट मिल सके। भाई मीट खाते हैं ना लोग, ताकि उनसे मीट मिल सके। इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ शीप्स इंडिया रैंक्स थर्ड इन द वर्ल्ड। इंडिया में थर्ड नंबर पे सबसे ज्यादा शीप है, एंड फर्स्ट एंड सेकंड, फर्स्ट नंबर पे किसके पास है, ऑस्ट्रेलिया के पास, सेकंड नंबर पे किसके पास है, चाइना के पास। ओके अब बच्चे बेस्ट क्वालिटी वूल कहां से मिलता है? बच्चे पूरे वर्ल्ड में जो बेस्ट क्वालिटी वूल है वो हमें न्यूजीलैंड से मिलता है। कहां से मिलता है? न्यूजीलैंड से। ओके बच्चे, गाइस प्लीज आस्क द क्वेश्चन इफ यू हैव एनी, प्लीज आस्क द क्वेश्चन इफ यू हैव एनी, और एल्स वील कंटिन्यू नाउ। चलिए लेट्स कंटिन्यू नाउ, अरे चैप्टर खत्म होने वाला है, वी आर जस्ट एंडिंग दिस चैप्टर नाउ। अब ध्यान से सुनिए, वाइल्ड सिल्क क्या होता है? वाइल्ड सिल्क आर प्रोड्यूस्ड बाय अ नंबर ऑफ अनडोमेस्टिकेटेड सिल्कवॉर्म्स। द वाइल्ड सिल्क्स डिफर इन कलर एंड टेक्सचर फ्रॉम द डोमेस्टिकेटेड सिल्क वैरायटी। नाउ बच्चे व्हाट डू यू मीन बाय डोमेस्टिकेटेड एंड अनडोमेस्टिकेटेड? डोमेस्टिकेटेड का मतलब पालतू, जो फार्मर्स पालते हैं, और अनडोमेस्टिकेटेड का मतलब जो जंगल में अपने आप ही पैदा हो जाते हैं, दैट इज अनडोमेस्टिक। ओके ये बात क्लियर है? दीज टू वर्ड्स आर क्लियर और नॉट? अनडोमेस्टिकेटेड एंड डोमेस्टिकेटेड, दीज टू वर्ड्स आर क्लियर? डोमेस्टिकेटेड का मतलब जो पाले, जो पालतू होते हैं, जिन्हें फार्मर्स पालते हैं, एंड अनडोमेस्टिकेटेड का मतलब जिन्हें पालते नहीं, वो जंगल में अपने आप ही पैदा हो जाते हैं। तो बच्चे ऐसे सिल्क वॉर्म्स जो जंगल में अपने आप ही पैदा हो जाते हैं, तो वो भी तो सिल्क बनाएंगे, तो उनसे जो सिल्क मिलता है उसे वाइल्ड सिल्क कहते हैं। तो बच्चे वाइल्ड सिल्क का कलर और टेक्सचर का मतलब रूप, वो अलग अलग होता है। वो जो हम पालतू सिल्क वर्म से जो सिल्क मिलता है उनसे अलग होता है। फर्दर मोर द कुकून्स विच आर गैदर्ड इन वाइल्ड सिल्क्स आर यूजुअली च्यूड थ्रू दिस सिल्क मॉथ। दस द सिंगल थ्रेड विच मेक्स अप द कुकून हैज बीन कट इनटू शॉर्टर लेंथ। नाउ बच्चे मेरी बात ध्यान से सुनो, जो वाइल्ड कुकून्स होते हैं, जो जंगल में कुकून्स पाए जाते हैं, उन कुकून्स को जो सिल्क मॉथ होता है, जो सिल्क बटरफ्लाई होता है, वो काट लेता है, वो उन्हें च्यू कर लेता है, काट लेता है। तो जब वो उन कुकून्स को काट लेता है तो जो थ्रेड की साइज होती है बच्चे वो कट हो जाती है और वो छोटी लेंथ के होते हैं। ये बात समझ में आई सबके? हैव यू गॉट दिस पॉइंट और नॉट? होप्स आप लोगों को बात समझ में आ रही है। आगे, अ ब्यूटिफुल एंड एक्सपेंसिव गोल्डन कलर्ड वाइल्ड सिल्क कॉल्ड मूगा। बेटा गोल्डन कलर का एक सिल्क होता है वाइल्ड सिल्क, जिसका नाम होता है मूगा, MUGA मूगा, और ये बहुत ही ब्यूटीफुल होता है और बहुत एक्सपेंसिव होता है। इज प्रोड्यूस्ड ओनली इन ब्रह्मपुत्र वैली, मेनली इन आसाम एंड पार्ट्स ऑफ बर्मा। ये मेनली कहां उगता है, कहां इसको, कहां ये मिलता है? आसाम में मिलता है, और कुछ पार्ट्स है म्यांमार, जिसे हम कहते हैं बर्मा, वहां पर भी मिलता है। ओके गाइस, दिस वैरायटी ऑफ सिल्क इज शॉर्टेस्ट नेचुरल फाइबर, स्ट्रॉन्गेस्ट नेचुरल फाइबर। बच्चे ये जो मूगा होता है ये सबसे स्ट्रॉन्ग होता है, स्ट्रॉन्गेस्ट नेचुरल फाइबर। ओके विच एक्चुअली इंप्रूव्स विद एजिंग एंड वॉशिंग। और जैसे जैसे वो होता जाएगा ओल्ड, और जितनी बार वो धुलता जाएगा वो और भी ज्यादा अच्छा होता जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही है? गारमेंट्स मेड फ्रॉम इट
outclass those made from ordinary silk, commonly lasting 50 years or more. जो कपड़े garments का मतलब clothes, garments का मतलब clothes, जो कपड़े मूगा सिल्क से बन मूगा सिल्क फाइबर से बनते हैं वो 50 इयर्स से भी ज्यादा तक चलते हैं. Got it guys? जो कपड़े मूंगा सिल्क से बनते हैं वो 50 इयर्स से भी ज्यादा तक अच्छे रहते हैं, उन्हें हम यूज कर सकते हैं 50 साल से भी ज्यादा तक. ओके, अब यूजेस ऑफ सिल्क क्या है? अरे तो बहुत सिंपल सी बात है, सिल्क फाइबर इज लाइट इन वेट, जो सिल्क होता है वो हल्का होता है, लस्ट्रस होता है. बच्चे लस्ट्रस का मतलब शाइनी, इसमें शाइन होती है, लस्ट्रस का मतलब शाइनी, चमक होती है उसमें. सॉफ्ट होता है, वी ऑल नो द मीनिंग ऑफ सॉफ्ट. और इलास्टिक होता है, बच्चे इलास्टिक का मतलब इजीली उसे हम खींच सकते हैं. ऐसा नो बच्चे, इलास्टिक का मतलब इजीली हम उसे खींच सकते हैं. एंड हाईली स्ट्रांग, और बहुत स्ट्रांग उसमें टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है. टेंसाइल स्ट्रेंथ का मतलब आप उसे कितना भी खींच लो वो आसानी से फटेगा नहीं. टेंसाइल स्ट्रेंथ मींस आप उसे कितना भी खींच लीजिए वो आसानी से फटेगा नहीं. इट कीप्स वार्म इन विंटर एंड कूल इन समर. अगर हम सिल्क के कपड़े पहनते हैं तो वो हमें वार्म रखता है विंटर्स के मौसम में और कूल रखता है समर्स के मौसम में. Got it guys? Silk is commonly used for making expensive dresses. Silk से expensive dresses बनती है for men and women which are worn on special occasions. Yes, हम silk के cloth कब पहनते हैं? जब कोई festival होता है या जब कोई function होता है या हमारे घर में कोई celebration होता है, उसी टाइम पे हम सिल्क के कपड़े पहनते हैं. ऐसे आम दिनों पे तो हम सिल्क के कपड़े पहनते नहीं ना बच्चे. ये सुनो, तो ये चीज है. इन इंडिया मोस्ट ऑफ द सिल्क इज यूज्ड इन मेकिंग साड़ीज एंड स्कार्फ्स. सबसे ज्यादा सिल्क इंडिया में किस चीज में यूज होती है? साड़ी मेकिंग में और स्कार्फ्स मेकिंग में. स्कार्फ जानते हैं ना, छोटे शॉल होते हैं ना, छोटे शॉल स्कार्फ पहनती है ना महिलाएं, लेडीज स्कार्फ पहनती है, तो वो स्कार्फ मेकिंग में वो काम आता है सबसे ज्यादा. इन एडिशन टू क्लोथिंग सिल्क इज यूज्ड फॉर आइटम्स सच एज पैराशूट. पैराशूट मेकिंग में भी सिल्क काम आता है. बाइसिकल्स के जो टायर बनते हैं, साइकिल के जो टायर बनते हैं बच्चे, उसमें भी सिल्क काम आता है. बुलेट प्रूफ जैकेट बनती है आर्मी वालों के लिए. बुलेट प्रूफ जैकेट्स बनती है आर्मी वालों के लिए, उस बुलेट प्रूफ जैकेट में भी काम आता है. और नॉन एब्जॉर्बल शटर्स में जो ऑपरेशन करने के टाइम पे कुछ इंस्ट्रूमेंट्स काम आते हैं ना, ऑपरेशन करने के टाइम पे कुछ इंस्ट्रूमेंट्स काम आते हैं, उन इंस्ट्रूमेंट्स में भी सिल्क का यूज होता है. अमनदीप सिंह जी, हेलो, हाउ आर यू? नाउ गाइस, विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ दिस चैप्टर. आपका पहला चैप्टर कंप्लीट हो गया. कांग्रेचुलेशंस टू ऑल ऑफ यू. नाउ जस्ट टेल मी आप लोगों को अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज पूछिए. नाउ जस्ट टेल मी इफ यू हैव एनी डाउट, then just ask me. और आपका यहाँ चैप्टर कंप्लीट हो गया. प्लीज आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो पूछिए. नो डाउट गाइज, चैप्टर इज कंप्लीटेड. गाइज, अब मैं इनके क्वेश्चन आंसर्स की फोटोज
YouTube पे आप पॉज करके, इस वीडियो को पॉज करके आप क्वेश्चन आंसर्स देख सकते हैं और वो अपनी नोटबुक में आप फिल कर सकते हैं। जहां जहां क्वेश्चन आंसर्स आ रहे हैं उन क्वेश्चन आंसर्स को आप देख के अपनी नोटबुक में उन आंसर्स को आप कर सकते हैं। ओके, तो ये आपके क्वेश्चन आंसर्स हैं। ये आपके क्वेश्चन आंसर्स हैं, आप इन्हें पॉज कर करके देख सकते हैं। यू कैन सी दीज क्वेश्चंस बाय पॉजिंग द स्क्रीन। खुशी जी आज का तो देखो, कल का देखेंगे, कल की कल देखेंगे, आज तो देखो क्या करना है इसको तो देखो पहले ध्यान से। फर्स्ट लुक इट वेरी केयरफुली, बताऊंगा कल का भी। नाउ एक इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए और है बच्चे, कि आप लोगों की स्कूल की बुक्स आ गई हैं, आप लोग बुक स्टोर से जाके उन बुक्स को ला सकते हैं। यू कैन ब्रॉट दोज बुक्स फ्रॉम द बुक स्टोर। राज बुक कंपनी बुक स्टोर का नाम है, महेश नगर में है। मैंने ग्रुप पे उनको वो एड्रेस डाल दिया है। नीलेश जी बुक्स नहीं लोगे क्या? यू डोंट वांट टू स्टडी? कंपलसरी तो आप अगर क्लास पढ़ेंगे तो बुक्स नहीं लेंगे, ये बताइए मुझे। बुक्स तो कंपलसरी चीज ही है, वो तो पढ़नी ही है। बुक्स में कंपलसरी और अनकंपलसरी क्या होता है बच्चे? आप मुझे बताओ, क्या बुक्स नहीं लेनी चाहिए भाई? बुक्स कोई ऐसी चीज तो है नहीं जिस जो कोई ऑप्शनल हो, चलिए वही नहीं लेते कोई बात नहीं, उसके बिना भी काम चल जाएगा, पर बुक्स के बिना काम चल सकता नहीं है ना। उसमें कंपलसरी और इनकंपलसरी तो अपन सोच नहीं सकते, ऐसा ना। मैंने सारे क्वेश्चंस को डाल दिया है, आप लोग पॉज कर करके उनको देख लीजिएगा। और बुक्स आपके साथ होंगी तो आपकी जो ऑनलाइन क्लासेस भी है वो भी बहुत सिंपल हो जाएगी, आप लोगों को ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी जब बुक्स आपके साथ होंगी, ऐसा ना। ये सारे क्वेश्चंस में देख इन पे स्क्रीन पे आते जा रहे हैं, आप उनको पॉज कर करके नोटबुक्स में लिखते जाइएगा। जस्ट फिल दीस क्वेश्चंस बाय पॉजिंग द स्क्रीन। गॉट इट? राइट, विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ दिस चैप्टर। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो प्लीज पूछ लीजिए, और एल्स विल डिसकंटिन्यू दिस क्लास। प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक जरूर करें। आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज लाइक दिस वीडियो।
Any doubt to anybody, guys? Chali. With this, we come to the end of this class. Thank you so much. And koi bhi doubt ho, to please mujhse puch lijiyega. Okay? Thank you so much. And God bless you all. Aap log koi doubt hi nahi puch rahe ho. Class achhi lagi? Class interesting thi ya nahi thi? Bataiye. Was the class interesting or not? Chaliye. Thank you so much. Bye bye. We'll meet tomorrow. Okay? Bye.